ज़ूबी के टोटके चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ लगी घंटी को दबाएं ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। अपनी आज की वीडियो में मैं आपको खुश्क खांसी का इलाज बता रही हूँ। खुश्क खांसी के लिए सुबह शाम एक एक चम्मच शहद में 7 दाने काली मिर्च पीस कर मिक्स करें और रोज़ाना 1 चुटकी खा लें। चंद दिनों के इस्तेमाल से खांसी ख़त्म हो जाएगी। सफ़ेद खसखस और मिश्री बराबर मकदार में लेकर अच्छी तरह पीस लें और दिन में 2 बार 1 चुटकी खा लें। खांसी से निजात मिल जाएगी।